وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قرآن کریم میں خداوند عالم نے انبیاء سابقین علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات کو دہرایا, ان پیغمبروں اور رسولوں کے واقعات اور قصص قرآن مجید میں اللہ پاک نے ہم تک پہنچائے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے دنیا میں تشریف لائے. انوکھے انوکھے اور عجیب و غریب واقعات ہیں پیغمبران خدا بند کریم کے, من جملہ ان پیغمبروں کے سیدنا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام ہیں. حالت یہ ہے کہ خود بھی نبی اور ابا بھی نبی اور دادا بھی نبی اور پردادا بھی نبی, کتنا پاکیزہ سلسلہ ہے, کتنے مقدس لوگ ہیں. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام بیٹے ہیں حضرت یعقوب علیہ السلام کے, اور یعقوب علیہ السلام بیٹے ہیں حضرت اسحاق علیہ السلام کے, اور اسحاق علیہ السلام فرزند ہیں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے. تو کس قدر بابرکت خاندان ہے کہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر کی لڑی انبیاء کرام میں سے ہے. شیطان کے مکر و فریب نے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو دکھ پہنچائے. علماء مفسرین نے لکھا ہے کہ کئی بھائی ہیں, سب سے چھوٹے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام, اور قدرتی طور پر حضرت یعقوب علیہ السلام کو تمام بیٹوں سے زیادہ محبت ہے حضرت یوسف علیہ السلام سے. تو اس پر بیٹوں نے رشک کھایا, حسد کھایا کہ سب سے زیادہ اس سے محبت کیوں ہے, لہذا کوئی ایسی صورت بناؤ کہ یوسف علیہ السلام کو ہی غائب کر دو تاکہ یہ تمام تر توجہ پھر ہماری طرف مائل رہے. پروگرام بنایا, اور ادھر حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے خواب دیکھا کہ مجھے 11 ستارے اور 1 چاند سجدہ کرتے ہیں. والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين, مجھے چاند اور ستارے سجدہ کرتے ہیں. جب یہ خواب اپنے والد کو بتلایا تو یعقوب علیہ السلام سمجھ گئے کہ میرے بعد یہ پیغمبر بننے والا ہے. تو یوں فرمایا, لا تقصص رؤیاک علی اخوتک, او میرے بیٹے یوسف علیہ السلام اپنے خواب کو اپنے بھائیوں کے سامنے ذکر نہ کرنا. فیکیدوا لک کیدا, وہ مکر کریں گے, تجویزیں بنائیں گے. ان الشیطان للانسان عدو مبین, شیطان بڑا کھلم کھلا دشمن ہے, وہ انہیں ابھارے گا, وہ ان کو تنگ کرے گا کوئی پروگرام بنانے پر. چنانچہ برادران یوسف کو پتا چل گیا خواب کا, انہوں نے اور طرح کے پروگرام میں اپنے شدت اختیار کر لی. قرآن کہتا ہے, لقد کان فی یوسف واخوته آیات للسائلین, اذ قالوا لیوسف واخوه احب الى ابینا منا ونحن عصبة ان ابانا لفی ضلال مبین. کہنے لگے, ہمارا والد یوسف علیہ السلام کی محبت میں گرفتار ہو گیا, اس لیے ہمیں یہ بات اچھی نہیں لگتی. ایسا کوئی پروگرام بناؤ, ایسی کوئی تجویز بناؤ, ایسی کوئی تدبیر بناؤ جس سے یوسف علیہ السلام والا کانٹا بیچ میں سے نکل جائے. کہنے لگے, اقتلوا
یوسف قتل کر دو, قتل کرنے کی بات کہتے ہیں متکونو من بعدی قوما صالحین, ہم نے بکار لوگوں میں سے بن جائیں گے. اللہ اکبر, جب آدمی کا دماغ خراب ہوتا ہے, جب مت کا دیوالیہ بن ہو جاتا ہے, پھر برے کام کو کرنے کے بعد اپنے آپ کو اچھوں میں شمار کرنے لوگ لگ جاتے ہیں. پیغمبر کا قتل ہے, نبی کا قتل ہے, نبی کے بیٹے کا قتل ہے, لیکن وہ کہتے ہیں وَتَكُونُ مِن بَعْدِهِ قَوْمًا صَالِحِينَ, ہم لوگ کار لوگوں میں سے بن جائیں گے. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف, ایک کہنے والا ان میں سے کہنے لگا او بھائی کا قتل اچھا نہیں, اپنے بھائی کو نہیں مارا کرتے, ماں جائے بھائی کو مارنا اچھا نہیں, باپ تمہارا ایک ہے, اس طریقے پہ بال دا اگر دو ہے تو بات کوئی نہیں, اس لیے مارنا اچھا نہیں. مال کو بھی گیا بدل جب یل تک تو بال سیار تین گم تم پائلی, اگر تم ان کو نظروں سے غیر بھی کرنا چاہتے ہو اپنے سے الگ کر دو, ادھر ادھر نکال دو, لیکن اپنے بھائی کو اپنے ہاتھوں سے مارنا یہ بالکل غیر مناسب حرکت ہے. اے کاش آج کے لوگوں کو یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کی بات سمجھ میں آ جائے, ارے وہ ظالم بنے کھڑے تھے, دشمن بنے ہوئے تھے, پھر بھی اتنی بات تو مان گئے کہ اپنے بھائی کو قتل کرنا اپنے ہاتھوں سے جائز نہیں, اپنے بھائی کے خون میں اپنے ہاتھوں کو رنگنا بالکل غیر مناسب ہے, قاعدے کے خلاف ہے, مروت کے خلاف ہے, انسانیت کے خلاف ہے. لیکن آج کل کے ظالم لوگ جب ظلم کرنے پہ آمادہ ہو جائے, وہ نہیں دیکھتے میرے وطن کا باشندہ ہے, مسلمان ہے, کلمہ پڑھنے والا ہے, نبی کا غلام ہے, کہتے ہیں میرا معاملہ تب صاف ہوگا جب میں اس کا کانڈا یہاں سے نکال دوں گا. سرکار عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بیت اللہ کی طرف خطاب کرتے ہوئے ارشاد فرمایا, او بیت اللہ, تو اللہ کا گھر ہے, خدا کا گھر ہے, خلیل اللہ نے بنایا, اور تو میرے رب کا گھر ہے, تیری بڑی بڑی تعریفیں ہیں, لیکن تجھے اگر کوئی 100 مرتبہ توڑ دے اور 100 مرتبہ گرا دے, 100 مرتبہ بنائے, مجھے اتنا غم نہیں ہوتا, مجھے اتنا دکھ نہیں پہنچتا جتنا کہ انسان کے ناحق خون بہانے سے میں محمد رسول اللہ کو تکلیف ہوتی ہے. یعقوب علیہ السلام کی خدمت میں آ بیٹھے اور آگے کہنے لگے شکار کا ارادہ ہے. یعقوب علیہ السلام فرمانے لگے جاؤ, چلے جاؤ, میری طرف سے تمہیں اجازت ہے. کہنے لگے ہم تو ساتھی یوسف علیہ السلام کو بھی لے کے جائیں گے. یعقوب علیہ السلام فرمانے لگے نہیں نہیں, میرا پیارا بچہ ہے, میں تمہارے ساتھ نہیں جانے دوں گا. بیٹھ گئے, نہیں جی, یہ چھوٹا بھائی ہے, ہمارا اس کے بغیر جی نہیں لگے گا, ہم اس کو ساتھ لے کے جائیں گے, اس کی برابر حفاظت کریں گے. یعقوب علیہ السلام نے تو مشکل اجازت عطا فرما دی اور ساتھ لے کے چلے. راستے ہی میں یوسف علیہ السلام کو تماچے مارنے شروع کر دیے, کانٹے چبھونے شروع کر دیے, دکھ دینے شروع کر دیے. سگے بھائی نے کہا بھی صحیح, نہ مارو, تمہارا ماں جایا بھائی ہے, نہ مارو. کس شکل پہ تماچے مارے, علماء کرام لکھتے ہیں مصر کی عورتوں نے دیکھ لیا قرآن گواہ ہے تو بے ہوش ہو گئی, اتنی خوبصورت شکل و صورت پہ بھائیوں نے تھپڑ مارے, اس لیے کہ جو مقام اس کو ملا ہوا ہے وہ ہمیں مل جائے. ان کا یہ ایمان نہ تھا کہ مقام اللہ کے یہاں سے ملتے, کسی کو مارنے سے مقام نہیں ملا کرتے, مقام خداوند عالم کے یہاں سے ملتا ہے, عزت کا بھی ذلت کا بھی. اس کے سوا دنیا میں کوئی کسی کو عزت ذلت دینے والا ہے ہی نہیں, اور جو زبردستی عزت والے بنتے ہیں وہ چند دنوں کے لیے بڑا کرتے ہیں, اس کے بعد ان کا دنیا میں پوچھنے والا کوئی نہیں رہتا. یہ نہ سوچا کہ ہمارا سگا بھائی ہے, ہم اس کو مار کر آخر لیں گے کیا, اور ہمارے پلے آخر پڑے گا کیا, کیا حاصل کریں گے ہم اسے مار کے. چنانچہ مارا بھی اور کرتا بھی اتار لیا اپنے سگے بھائی کا,
सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुर्ता उतारने लगे, अल्लाह पाक की कुदरत जोश में आई और ज़ालिमों मेरे नबी को नंगा ना करो, तुम मेरे पैगंबर का कुर्ता उतार कर आज नंगा कर रहे हो। मेरे पैगंबर का कुर्ता उतार कर नंगा कर रहे हो, तुम यूं समझते हो इसका वारिस कोई नहीं, तुम्हारे आपस में प्रोग्राम बनाए हुए हैं। कुएं में धक्का देने लगे, आवाज आई जिब्रील, जा कुएं में जाके तख्त बिछा दे, मेरी नबूवत आ रही है। सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम के पहुंचने से पहले ही कुएं में तख्त बिछा दिया गया, इन्होंने धक्का दिया और ये दौड़ गए। यूसुफ अलैहिस्सलाम कुएं में तशरीफ फरमाया, इलाहुल आलमीन अब मेरा कौन है, कौन मुझे बाहर निकालेगा। आवाज आई, मेरे यूसुफ नबी मैंने बनाया, बाप को नबी मैंने बनाया और पैदा आपको मैंने किया, इसलिए आपको इसमें क्या घबराहट है, तमाम चीजों का इंतजाम करना मैं खुदा की जिम्मेदारी है, मैं सारा इंतजाम कर लूंगा, मैं तमाम चीजों को संभालूंगा। यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में पड़े हुए कुछ वक्त गुजरा, काफले वालों का रुख अल्लाह पाक ने इधर को मोड़ दिया और काफले वाले आए, पानी की जरूरत पड़ी, कुआं तलाश करते फिरते हैं। आकर के काफले वालों ने कुएं में जाके देखा तो कुएं में से सूरज निकल रहा है, चांदा हो रहा कुएं में, रोशनी हो रही है। कहने लगे, قال يا بشر هذا غلام, ओ काफले वालों आओ आके जरा देखो तो सही, कितना अजीब और गरीब लड़का कुएं में मौजूद है, ऐसी शक्ल वाला आज तक किसी ने देखा नहीं। डोल फंसा, यूसुफ अलैहिस्सलाम को बाहर निकाल लाए, शुक्र अदा किया कि हमें एक अजीब और गरीब शय मिल गई, लेकिन बेकदरे, पहले कहते थे ऐसा लड़का हमारी आंखों ने आज तक देखा नहीं, ये तो कोई अजीब और गरीब शय है, शायद इंसान भी ना हो। लेकिन कुरान मजीद कहता है कि सालमा ने इतनी जल्दी बेकदरी शुरू की, बशरहू बिथमनिन बख्सिन दराहिम मअदूदा, मिस्र के बाजार में लाकर खड़ा कर दिया बेचने के लिए। तो काफले वालों ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को बाजार में ला करके बोली शुरू कर दी, खरीद लो जिसने खरीद रहा है, चारों तरफ से गाहक आ रहे हैं, जो देखता है वो ही चाहता है कि मैं खरीद लूं। एक बुढ़िया बिहार खड़ी हुई और सूद की आंटी हाथ में लिए खड़ी है, किसी ने पूछा बुढ़िया तू कैसे आई, कहने लगी मैं यूसुफ अलैहिस्सलाम को खरीदने आई हूँ। अरे तुझे कौन देगा, तेरे पल्ले तो पाई पैसा नहीं, सूद की आंटी लेकर यूसुफ अलैहिस्सलाम को खरीदने आई। कहने लगी जानती मैं भी हूँ कि मुझे मिलेगा नहीं, लेकिन मेरी तमन्ना है, मेरी आरज़ू है, मेरी हसरत है, कयामत में जब ये आवाज लगेगी यूसुफ अलैहिस्सलाम के खरीदारों सामने आओ, कम से कम सूद की आंटी लेकर मैं भी खरीद हो जाऊंगी। मिला था या ना मिला था, लेने तो आई थी, जो था वो पेश करने तो आ गई थी। यूसुफ अलैहिस्सलाम खुद फरमाते हैं कि जब मेरी कीमत इस तरह पे लग रही थी तो मुझे अपना एक वक्त याद आया, जब घर में थे अपने अब्बा के पास थे तो एक रोज आईना देखा, शीशा देखा और दिल में ये बात आई कि ऐ यूसुफ तेरी भी इस दुनिया में कोई कीमत अदा कर सकता है, इस दुनिया में तेरी भी कोई कीमत अदा कर सकता है, इतना जमाल बलाकार, इतना हसीन और इतना खूबसूरत। फरमाते उस दिन याद आया कि आज अल्लाह पाक ने मेरी उस अकल को तोड़ा है कि जो कहता था कि दुनिया में कोई कीमत उसकी देने वाला नहीं, आज टकों में सोते हो रहे, पैगंबर का सौदा हो रहा है, पैगंबर के बेटे का सौदा हो रहा है। खरीदारों में अजीज मिस्र की बीवी भी आ पहुंची जिसकी औलाद ना थी और आकर के कहने लगी मैं खरीदती हूँ, अग्रिमी मतवा
मैं अपनी आंखों की ठंडक बनाऊंगी, मैं अपनी औलाद बना लूंगी, मैं अपना बच्चा बना लूंगी, मैं तो औलाद की तरह से पालूंगी, मुझे दे दो। चुनाचे खरीद कर ले गई। यूसुफ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मुझे बड़ी खुशी हुई, चलो शाही खानदान में आ गया हूँ, बड़े मजे रहेंगे। शाही खानदान वालों ने मुझे खरीद लिया है, बड़ा लुत्फ रहेगा और बड़े मजे रहेंगे, किसी किस्म की कोई तकलीफ तो ना होगी। قرآن عزیز کہتا ولما بلغ شده آتیناه حکما وعلما وکذالک نجزی المحسنین۔ جب یوسف علیہ السلام پہ شباب آیا اور بھی چار چاند لگ گئے، جوانی آئی اور بھی حسن و جمال نے اپنی ضیا فاشی شروع کر دی، چاروں طرف ضیا ہی ضیا ہے، روشنی ہی روشنی ہے۔ عزیز مصر کی بیوی کے دل میں بدماشی آئی، اللہ غنی یہ نہ سوچا کہ میں ماں بنی ہوئی تھی، بیٹا بنا کر خرید کے لائی تھی، اس قسم کا ارادہ ظاہر کروں گی تو کیا حال بنے گا، میرے لیے ہرگز مناسب نہیں۔ یوسف علیہ السلام کو کہنے لگی آ میری ساتھ چل، آئے اور ساتھ ساتھ چلتے چلتے دروازے بند کرتی جاتی ہے، تالے کوبل جنگلے لگاتی جاتی ہے۔ یوسف علیہ السلام بالکل بے فکر ہے، اطمینان ہے، سمجھ رہے ہیں خدا جانے کس وجہ سے آج جنگلے لگ رہے ہیں، کیوں آج تالے لگائے جا رہے ہیں۔ ساتوں دروازے بند کر کے بیٹھ گئی، اور لکھا ہے کہ سر سے دوپٹہ اتار کر وہاں پر ایک بت رکھا ہوا تھا پتھروں کا، اس پہ ڈال رہی ہے، پتھر کا بنا ہوا بت تھا اس کے اوپر دوپٹہ ڈال رہی ہے۔ یوسف علیہ السلام نے پوچھا یہ کیا کر رہی ہے، کہنے لگی کچھ ایسی بات ہونے والی ہے، میرا یہ خدا ہے، میں اس کی پوجا کیا کرتی ہوں، پرستش کرتی ہوں، مجھے اس سے شرم آتی ہے۔ سیدنا یوسف علیہ السلام فرما اٹھے، شیخ سعدی کہتے ہیں تو از سنگ خارو شدی شرم و شار، اور مرا شرم را آیت دا پروردگار، او کملی تیرا خدا تیرے ہاتھوں کا بنایا ہوا پتھر کا ہے، تو تو ایک بوچھن دوپٹہ ڈال کے پردے میں ہو گئی، میں اس خدا سے کیسے پردہ کروں، جی کوٹری میں کوئی نہیں۔ وغلقت الابواب وقالت ایت لک، ادھر میں تجھے کیا کہہ رہی ہوں، کیوں تجھے اندر لائی ہوں، میری بات تو کل سمجھے گا، ادھر آ جلدی، میرا کہنا مان، میری ساتھ حرکت کر۔ اب یوسف علیہ السلام سمجھے کیوں ہو یہ جو ماں بنی بیٹھی تھی یہ تو شیطانیت پہ اتر آئی۔ اب حیران الہ العالمین، کوٹڑی ایک نہیں دو نہیں، یہ تو سات کوٹڑیوں کے اندر لیے بیٹھی ہے، ملک اس کا، اقتدار اس کا، حکومت اس کی، برادری اس کی، کنبہ اس کا، قبیلہ اس کا، پولیس اس کی، حکومت ان کی، مجھ غریب کا کوئی نہیں۔ کہنے لگی کھڑا ہو جا جلدی کر، ادھر آ۔ یوسف علیہ السلام کی زبان سے وہی نکلا جو نکلنا چاہیے تھا، کیونکہ پیغمبر ہے، فرمانے لگے قال معاذ اللہ، او میرے پروردگار، کنبہ میرا نہیں، قبیلہ میرا نہیں، وطن نہیں، خاندان نہیں، پردیسی ہوں، اپنے کنویں میں سگے بھائی کنویں میں پھینک گئے، میرا دنیا میں کون، میرا کون ہے یا، تیرے سوا میرا کوئی نہیں، تیری پناہ چاہتا ہوں، مولا نبوت کی حفاظت فرما، کون ہو سکتا ہے اس دنیا میں میرا، اس ملک میں میرا۔ آواز آئی میرے یوسف جب مجھے بلا رہے ہو تو اب دوڑ لگاؤ، الہی یہ کوئی میدان ہے، میں دوڑ کیسے لگاؤں، دروازے بند ہیں، تارے لگے ہوئے ہیں، جنرے کفر بند ہیں، میں نکلوں کیسے؟ فرمایا میرے یوسف جب تم دوڑ لگاؤ گے، دوڑ تم لگاؤ گے، دروازے کے قریب پہنچ کر دروازے کی طرف انگلی کا اشارہ نبوت کا ہوگا، دروازے خدا کھول دے گا، آپ تھوڑی سی دوڑ تو لگائیں، سارے دروازے میں کھول دوں گا۔ چنانچہ یوسف علیہ السلام نے جب دوڑ لگائی
दरवाजे खुलते जाते हैं और दौड़ लगती जाती है। आखिरी दरवाजे पे आकर तो अजीज मिस्र की बीवी ने पीछे से कुर्ता पकड़ के झटका मारा। उन्होंने कहा ये तो बाहर जाके शोर करेगा, ये तो मुझे बदनाम करेगा, घसीट रही है पीछे को, अल्लाह अल्लाह, यूसुफ अलैहिस्सलाम बाहर को खींच रही है, अंदर को खींच रही है। और जब काबू ना चला तो यूसुफ अलैहिस्सलाम बाहर आ गए। बाहर खड़ा था अजीज मिस्र बादशाह, सामने आई, बाल बखेर लिए, रोने वाली शक्ल बना ली और कहने लगी, कालत मा जज़ाउ मन अरादा बिअहलिका सूअन इल्ला अन युसजन अव अज़ाबुन अलीम। अज़ीज़े मिस्र ओ बादशाह, अच्छा बेटा मुझे खरीद के दिया जो मेरी इज्जत पर डाका डाल रहा था। फौरन पलट गई, फौरन बदल गई। उन्हीं से सीखा ये जो गरीब आवाम के हमदर्द है ना, उन्हीं से सीखा ही उन्हें हर वक्त चक्री काटना। ऐसा पलटा खाया कहती है मेरी इज्जत लूट रहा था। अजीज मिस्र बड़ा हैरान है, मुद्दत होगी घर में रहते कभी कोई हरकत ना देखी है, ना खूबसूरत और उसने सीरत वाला अच्छी आदत वाला बच्चा आज तक जिंदगी से कभी गुजरा ही नहीं, देखा ही नहीं। यूसुफ अलैहिस्सलाम की शक्ल को देखता है दिल कहता झूठ बोल रही है। उधर बीवी की तरफ देखता है तो सोचता है मेरी इज्जत का मामला मैं क्या करूं। अजीज मिस्र ने कहा, यूसुफ तुम क्यों खामोश खड़े हो, कुछ बोलो ना, कहो कुछ। फरमाने लगे, मैं क्या कहूँ, गरीबों नादारों, वतन मेरा नहीं, कबीला मेरा नहीं, खानदान नहीं, मेरा कोई नहीं सिवाय मेरे परवरदिगार के, क्या बोलूं, कुछ तो कहो। उधर वो कहती है, इससे क्या पूछना है, इसे फेंको जेल में, और अज़ाब अलीम, इसको ऐसा अज़ाब चखाओ जो याद रखे मेरी इज्जत लूट रहा था, डाकर हमारे घर का नमक खाया और हमारे हराम कर रहा था, ये सजा दो इसे, इसे ऐसी रगड़ मारो की याद रखे। यूसुफ अलैहिस्सलाम को बार बार कहता है, अजीज मिस्र कुछ तो बोलो, कुछ तो बदलाओ, ये क्या बक रही है, तुम भी कुछ कहो। फरमाने लगे, जब तुम बार बार बुलवाते हो और मुझे बोलने पे मजबूर करते हो तो मेरा तो दुनिया में खुदा के सिवा कोई नहीं, तेरे खानदान में जो तीन दिन का पैदा शुदा बच्चा हो उसे ले आओ। जिस बच्चे को पैदा हुए तीन दिन गुजरे हो उसे लाओ यहाँ। जितने लोग इकट्ठे थे कहने लगे, अकल मारेगी बच्चा क्या करेगा भला, अरे खुद कहो जो कुछ तुमने कहना, ये सच कहती है या झूठ कहती है तुम बताओ। फरमाया, मेरी बात का कौन वजन मानेगा, मैं परदेसी हूँ, मेरा यहाँ कौन है। उन्होंने कहा, चलो ड्रामा ही सही, बच्चे को लाया गया। कुरान अजीज कहता है कि सैयद यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बुला करके बच्चे के सामने खड़े हो गए और कहा, तो अल्लाह की मखलूक है, उसका बंदा है, अल्लाह पाक के फजल व करम से उसके हुक्म से इस मुकदमे का फैसला कर दे। जरा था बच्चा ही पोतने में लिए खड़ी और सारा मिस्र इकट्ठा हो रहा है। अजीब गरीब बात पर लोगों को इकट्ठा होना ही था कि यूं सुना तीन दिन का बच्चा बोलेगा और फैसला करेगा। उन्हें यह मालूम नहीं था कि यह मामला बच्चे का नहीं, असल मामला नबूवत का है। मामला असल में नबूवत का था, पैगंबर का था, खलीलुल्लाह के पोते का था, याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे का था, यूसुफ अलैहिस्सलाम की ताजे नबूवत का मसला था। सारा मिस्र ओपर दौर के ठट पर देख रहे हैं, आज बच्चा बोलेगा जी, तीन दिन का बच्चा बोलेगा। शहीद यूसुफ अलैहिस्सलाम खामोश खड़े हैं। अल्लाह की कुदरत है, वो शहीद शाहिद मिन अहलिया गवाह बोल रहा है, कहता इन काना कमीसुहु कुद्द मिन कुबुलिन फसदकत व हुवा मिनल काज़िबीन। कुर्ता देखो, अगर पीछे से फटा हुआ है, अगर आगे से फटा हुआ है तो ये औरत सच्ची है, यूसुफ अलैहिस्सलाम झूठे है। वह इन काना कमीसुहु कुद्द मिन दुबुरिन
فقد عدد وهو من الصادقين تو یہ عورت جھوٹی ہے یوسف علیہ السلام سچے اب تازہ تو معاملہ ہی تھا تو دیر تو ہوئی نہیں تھی قرآن کہتا فلما رہا قمیصہ قد من دبر پیچھے سے دیکھا کرتا سارا پھٹا پڑا ہے اور جھٹکی جو ہمارے دروازے پہ نکلنے نہیں دیتی تھی نا کرتا پھٹا ہوا ہے اور یوسف علیہ السلام کو گھبراہٹ کے عالم میں پتا بھی نہیں کہ میرا کرتا پھٹا ہے کہ نہیں دیکھ لیا سارا جہان حیران ہے عورتیں دانتوں میں انگلی ڈال رہی ہیں مرد پریشان ہے کہ اصل تو 3 دن کے بچے کا بولنا کمال ہے اور بولنے کے بعد جو فیصلہ ہوا وہ کیسا 100% صحیح نکلا ہے انوکھے جج نے فیصلہ سنا دیا 3 دن کے بچے نے فیصلہ بھی سنایا تمام لوگوں نے فیصلہ سنا مگر تماشا دیکھو پھر بھی یوسف علیہ السلام کو کہتے ہیں یوسف عارض عن ہذا اور یوسف کوئی بات نہیں ایسی باتوں کی پرواہ نہیں کیا کرتے واستغفری لذنبک انک کنت من الخاطئین اور زلیخا تو اپنے گناہوں کی معافی مانگ تو بڑی گناہگار ہے سارا ہیلا تیرا ہے ساری ہیلا سازی تیری ہے سارا مکر و فریب تیرا ہے تماشا دیکھو ساری دنیا کے سامنے سپریم کورٹ کے فیصلے لوگوں نے سنے ہوں گے ہائی کورٹ کے فیصلے لوگوں نے سنے ہوں گے شیشن جج کی عدالت کے فیصلے سنے ہوں گے سیول عدالت کے فیصلے سنے ہوں گے جرگوں کے بیٹھ کر کے لوگوں نے فیصلے کیے اور سنے ہوں گے پنچایتی فیصلے سنے ہوں گے مگر قرآن پوچھتا ہے لوگوں 3 دن کے بچے نے بیٹھ کر کہیں فیصلے نہیں کیے سیدنا یوسف علیہ السلام کا فیصلہ ہو جانے کے بعد بھی بے گناہ ثابت کرنے کے بعد ہی بے قصور ثابت کرنے کے بعد ہی جرم ثابت نہیں ہوا گناہگار عزیز مصر کی بیوی ثابت ہو رہی ہے مگر تماشا دیکھو پکڑ کے یوسف علیہ السلام کو جیل خانے لے جا رہے ہیں جائز نہ جائز کو نہیں دیکھا کرتی حرام و حلال کو نہیں دیکھا کرتی طاقت کے نشے میں حکومت کے نشے میں وہ بے گناہوں کو بھی جیلوں میں ڈال دیتے ہیں اور گناہگاروں کو باہر کہتے ہیں تم محلوں میں ہوا کھاتے پھرو بے گناہ یوسف علیہ السلام جیل میں جا کر کے ڈال دی ہے عزیز مصر کی بیوی محلات میں بیٹھی ہے کوٹھی بنگلوں میں بیٹھ کر آرام سے چلاتی پھرتی ہے چہل پہل کرتی پھرتی ہے یوسف علیہ السلام کے بارے میں مصر کی اور بے گناہ یوسف علیہ السلام جیل میں جا کر کے ڈال دی ہے عزیز مصر کی بیوی محلات میں بیٹھی ہے کوٹھی بنگلوں میں بیٹھ کر آرام سے چلاتی پھرتی ہے چہل پہل کرتی پھرتی ہے یوسف علیہ السلام کے بارے میں مصر کی عورتوں نے زلیخا کو شرمندہ کیا تجھے شرم نہیں آتی تو ایک غلام کی پیچھے دوڑی پھرتی ہے اس نے کہا آؤ میں تمہیں تماشا دکھاؤں گی تمام عورتوں کی دعوت کر ڈالی قرآن کریم پرانے قصے بیان کر کے تمہیں اپنے آپ کو سنبھلنے کے لیے کہتا ہے تمہاری غیرت کو جھنجھوڑتا ہے تمہاری اہمیت کو جھنجھوڑ کر کے کہتا ہے تم اپنے معاشرے کو صاف ستھرا رکھو تم اپنی تباہی کو اور تم اپنی بربادی کو نہ آنے دو تم اپنی آبادی کا احساس کرو تم سوچ لیا کرو جرم دار کون ہے بے گناہ کون ہے سیدنا یوسف علیہ السلام کے پاس بٹھا کر کوٹھڑی میں بند کر رکھا ہے ان عورتوں کو جن کی دعوت کی ہے ان کے ہاتھوں میں سیب دے دیے اور چاقو دے دیے ان نے کہا یہ فروٹ کھاؤ فلما رأینہ اکبرنہ وطال ایدیہم اللہ پاک نے اتنا جمال دیا تھا اتنا حسن بخشا تھا تمام عورتوں نے اپنی انگلیاں کاٹنی شروع کر دی ان عورتوں نے اپنے ہاتھ کاٹنے شروع کر دیے اور جب یوسف علیہ السلام کو دیکھا تو کہنے لگی قلنا حاشا للہ ما ھذا بشرا ان ھذا الا ملک کریم جس وقت
यूसुफ अलैहि सलाम को पता चला जलीखा औरतों की दावत कर रही है, अजीज मिसर की बीवी दावत कर रही है, तो दिल में ये सारा लगाया था औरतों से शर्म खाकर बाहर आ जाएगी, इनके मेहने से घबरा जाएगी, इनके ताने से घबरा जाएगी। मगर कुरान कहता है यूसुफ अलैहि सलाम की उम्मीदों पे पानी फिर गया। वो देखने वाली कहती है ये तो खुदा की कसम आदमी नहीं, मां आदा बशरा इन आदा इल्ला मलकुम करीम। ये तो कोई फरिश्ता है, ये आदमी आई यूसुफ अलैहिस्सलाम को कहने लगी जलीखा यूसुफ ये भी तेरा सारा टूट गया, जो सोचता था मैं ताने मेरे से घबरा जाऊंगी, दुनिया की मलामत से परेशान हो जाऊंगी, मैं तो तुझे आदमी समझती हूँ, ये तुझे फरिश्ता कहती है। फिर कहने लगी यूसुफ बात सुन, जिंदगी का मेला है, मैं कोई वैसी कैसी नहीं बादशाह की बेगम हूँ, याद रख या मेरी बात मंजूर कर ले या फिर सारी जिंदगी जेल खाने में रहना पड़ेगा। डराती है, धमकाती है, रोब देती है, जो होगा वो करूंगी, सारी उम्र जेल खाने में सड़ सड़ के मर जाएगा, बाहर की हवा को तरस जाएगा, या फिर आ जा तख्ते शहंशाही भी तेरा, महल भी तेरा, बंगला भी तेरा, ये मुल्क भी तेरा, मैं भी तेरी, सब कुछ तेरा, पर मेरी बात पे आमादा हो जा। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बार बार सुनकर एक ही जवाब दिया, फरमाया ओ अज़ीज़े मिस्र की बेगम बात सुन, तू मुझे जानती नहीं मैं कौन हूँ, तुझे मालूम नहीं मैं सारी मुसीबत झेलने के लिए तैयार हूँ, मैं अपना आखिरी सांस तक जेल में कैद काटने के लिए तैयार हूँ। रब्बी सिजन अहब्बु इलैया मिम्मा यदऊननी इलैही, अहब्बु सिजन मैं अपने सारी जिंदगी जेल खाने में कुर्बान कर दूंगा, मैं जेल खाने को महबूब बना लूंगा, मैं जेल खाना काटता काटता दुनिया से रुखसत हो जाऊंगा, यहाँ तक कि मेरी उम्र खत्म हो जाए, याद रखे मैं नबूवत के दामन पे दाग नहीं आने दूंगा। आप बोलती जिन मैं जेल को महबूब बना लूंगा, मिम्मा यदूनी इलैही, मैं बदमाशी की तरफ नहीं आ सकता, मैं बदकारी की तरफ नहीं आ सकता, मैं किसी की अमानत में खयानत नहीं कर सकता, मैं किसी की आबरू पे डाका नहीं डाल सकता, और वास्ता खुदा का तू मेरी आबरू पे डाका ना डाल। थुम्मा बदा लहुम मिन बादी मा रा, फिर उसके बाद देखना सारी उम्र हत्ता अच्छा, फिर यूसुफ याद रखना जब तक मैं जिंदा हूँ जेल से बाहर भी आ सकेगा। अंदाजा लगाओ अल्लाह का पैगंबर है, पैगंबर का बेटा है, पैगंबर का पोता है, बगैर किसी वजह के जेल में पड़ा है, क्या कलेजे पे बीती होगी, क्या जिगर पे बीती होगी सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम। अल्लाह मियां सुना रहे हैं, बतला रहे हैं कुरान करीम में इन वाकयात को जिक्र करके लोगों, तुम किसी की चमक पे मर जाते हो, किसी की धमक पे मर जाते हो, किसी के लिबास पे मर जाते हो, किसी के टोटके पे मर जाते हो, किसी के टोले पे मर जाते हो, किसी की शोभगाबाजी पे मर जाते हो, और तुम क्या हो, मेरी नबूवत जेल में है जब तक मैं ना निकालू निकालने वाला कोई। तो ये है ना, अगर जरा सा काम किसी के नाम लेने से हो गया, उम्र भर के लिए तेरा हाजत रवा मुश्किल बुझा बन गया।
पीर पूरी करता है, फकीर पूरी करता है, मदार वाला पूरी करता है, तो फिर ये करोड़ों हिंदू उनकी मुरादों को पीपल पूरी करता है, बर पूरी करता है, चांद पूरी करता है, मंदिर पूरी करता है, गंगा का पानी उनकी मुरादों को पूरी करता है। वो भी तो यही कहते हैं कि खुदा ने इनको अपना बना लिया, ये खुदा के देवता है। समझ नहीं आती, अगर हिंदू पानी की पूजा करे तो काफिर, हिंदू अगर पीपल की पूजा करे तो काफिर, हिंदू अगर बर की पूजा करे तो काफिर, हिंदू अगर मंदिर बनाकर उसमें टल्ली खड़काए तो काफिर, हिंदू उसमें बुत रखकर उसको सजदा करे तो काफिर, और तुझे खुली इजाजत है डंडियों को पूजता फिर, जालों को पूजता फिर, पीपल और बर को पूजता फिर, खुइयों और दरियाओं के प्राणी को पूजता फिर, सूरज और चांद को पूजता फिर, किसी पीर की कब्र को पूजता फिर, तेरे लिए खुली छुट्टी है। कुछ इंसाफ करो अपने लिए, खुदा भी क्या कहता होगा। तेरी बीवी है तो हामिद है, तेरा भाई होगा वो उसके कपड़े धो सकती है, वो उसको खाना पका करके दे सकती है, तेरा जितने डिग्री दोस्त हो, रिश्तेदार हो, खाना पकाएगी, बिस्तर बिछा देगी, खाना पका करके दे देगी, कपड़े धो देगी, चाय बनाएगी, अच्छे अच्छे खाने पका करके दे देगी, तू बड़ा खुश होगा, मेरे दोस्त की खिदमत की है, मेरे रिश्तेदार की खिदमत की है, मेरी इज्जत का साथ दिया है। अगर तुझे ये पता चल जाए कि आंख मिलाई है, तो तू या खत्म हो जाएगा या उसे खत्म कर देगा। क्यों? तू कहेगा खाना और चीज है, पीना और चीज है, कपड़े बिछाना धोना और चीज है, खातिर तवार तो और चीज है, लेकिन तेरी इज्जत, तेरी आबरू, तेरा बदन, ये मेरा हक है, मेरे सिवा तेरी आंख किसी को ना देखे। और तू तो ये चाहता है, खुदा ये नहीं चाहता कि खाए मेरा, पीए मेरा, पहने मेरा, जवानी मैंने दी, औलाद मैंने दी, तंदुरुस्ती मैंने दी, और सजदा गैर को करे खुदा को गुस्सा नहीं आता। जनाजे की नमाज पढ़ते जनाजा बली का या गौर का या कुतब का या बिदाल का, मोमिन का, मुसलमान का, जनाजा साहबी का क्यों ना हो, जनाजा ताबा ताबीन का क्यों ना हो, जनाजा बली का हो, मुज्तहिद का हो, मुजद्दद का हो, पीरानी पीर रही महुल्ला का जनादा हो, शेख अब्दुल कादिर रही महुल्ला का जनादा क्यों ना हो, खाजिब खाजा बाकी बिल्ला का जनादा क्यों ना हो, बहाउल अब्द जक्रिया मुल्तानी रही महुल्ला का जनादा क्यों ना हो, शाहरुख ने आलम रही महुल्ला का जनादा क्यों ना हो। फरमाया मेरे बंदे जनादे की नमाज पढ़, इलाही क्या पढ़ूं, फरमाया अल्लाहु अकबर कह के नियत बांध ले, सुभानक अल्लाह पढ़ सकता है, दुरूद शरीफ पढ़ सकता है, उसके लिए कर सकता है, कुरान पढ़ सकता है, दुआया कलिमात पढ़ सकता है, इलाही रुको करो, फरमाया खबरदार अगर सर झुकाया दुरूद शरीफ पढ़, सुभानक अल्लाहुम्मा पढ़, अल्लाहुम्मा अग्फिर लिहयिना व मैयतिना पढ़, अल्लाहुम्मा जाल हुलाना जाल हालाना पढ़, रब्बाना तिरा फिद दुनिया पढ़, और दुआया कलिमात पढ़। इलाही है तो इसका भी नाम नमाज, नमाज में मैं तो जुमे में सजदे किया करता हूँ, मैं तो असर की नमाज में रुको सजदा करता हूँ, मगरिबी फजर की नमाज में सजदा करता हूँ, तहज्जुद इशराक की नमाज में सजदा करता हूँ, चार सवाबीन की नमाज में सजदा करता हूँ, तहियतुल वुजू की नमाज में सजदा करता हूँ, ईदैन की नमाज में सजदा करता हूँ। फरमाया ठीक है, वो नमाज मेरी है और ये भी दुआ तो मुझसे हो रही है, मगर सामने अबदाद रखा हुआ है, सामने जनादा कुतब का है, सामने जनादा गौस का रखा हुआ है, सामने जनादा पीराने पीर का है, खबरदार अगर सर झुकाया, रुको नहीं करना, सजदा नहीं करना। अल्लाह मियां बेनियाज़ है, आलिमुल गैब है, जानता था कि ये लोग अगर नमाज जनाजे में सजदा करा दिया तो यहीं से दलील पकड़ के बैठ जाएंगे।
फरमाया झुकना नहीं, नीयत खड़े होके बांध और खड़े खड़े सलाम फेर के एक तरफ हट जा। ऐ अल्लाह के नबी हमें ऐसी नमाज जनाजा सिखा जो बैठ के सलाम फेरे। फरमाया खावा खड़े खड़े पढ़ो और खड़े खड़े सलाम फेर दो। रुकू नहीं करना, सजदा नहीं करना, कितने बड़े वली का जनाजा क्यों ना हो। इलाही सजदा नहीं करने देता। फरमाया हाँ हाँ, शिर्क की बीमारी ना लोगों में पड़ जाए। ये तेरा सर मेरे लिए है, मैं तेरे लिए हूं। ये तेरी पेशानी, ये तेरा माथा मेरी चौखट के सिवा और कहीं ना झुकने पाए। अब अल्लाह यह पूछता है कि जब वली का, कुतुब का, गौस का जनाजा सामने रखा हुआ था तो मैंने झुकने न दिया, और जब वो चार गज जमीन के अंदर चला गया, अब सजदे करता फिरता है, तेरी मर्जी है। आंखों के सामने था तो मैंने नहीं सजदा करने दिया, रुको ना करने दिया, और अब जब वो चार गज जमीन के अंदर चला गया, अब सजदे के काबिल हो गया। फरमाया अकल कर, कुछ अपनी अकल का इलाज कर। तो खुदाबंदे करीम नबूवत की वाकया सुना सुना करके बतला रहे हैं, ऐ मेरे यूसुफ घबराना, ये तमाम चीजें आनी जानी होती है। नबूवत का बड़ा हौसला, कहने लगे आ यूसुफ जेल खाने में सड़ सड़ के मर जाएगा। फरमाने लगे जा जा, मुझे जेल खाना महबूब है। अहब सिजन मिम्मा यदऊननी इलैहि, मैं जेल खाना मंजूर करता हूँ, मैं कैद मंजूर करता हूँ। अल्लाह मियाँ तुम्हें भी तो कभी पूछेगा, ओ जालिमा कम से कम मुकदमा ना चलाया होता, जज ना बिठाया होता, फैसला ना कराया होता। तुमने सब कुछ करने के बाद ही जब मुझे जेल में डाला तो तकलीफ हो रही है। और कुरान करीम ने ये भी बता दिया कि बादशाहों की आदत हुआ करती है अपने ऐबों पे पर्दा डाला करते हैं, अपनी घरवाली का ऐब लोगों के सामने कैसे जाहिर करे कि ये फरेश्ता हुई फिरती है, ये दीवानी हुई फिरती है। पैगंबर को जेल में डाल दिया अपनी आप रू बचाने के लिए। सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल में पड़े हैं, दो कैदी और भी साथ रहते हैं। उन्होंने ख्वाब देखा, एक ने ये देखा कि मैं शराब निचोड़ कर अपने बादशाह को पिला रहा हूँ, दूसरे ने ख्वाब देखा कि मेरे सर पे रोटियों का टोकरा रखा हुआ है, परिंदे उसमें से टोकरियाँ उठा उठा करके ले जा रहे हैं। कुरान करीम की आयतों का तर्जुमा है ये। इन्नी अरानी आसिरु खमरा, एक ने ख्वाब देखा मैं अपने बादशाहों को गिलास भर भर के शराब पिला रहा हूँ। वकाल अलआखरु इन्नी अरानी अहमिलु फौका रअसी खुबज़न ताकुलु तैरु मिन, नबीना बितावीली इन्ना नराका मिनल मुहसिनीन। यूसुफ तू बड़ा नेक आदमी मालूम होता है, तू बड़ा हसीन जमील है, क्या कहना तेरे हुस्न जमाल का, तेरी तकवीर परहेजगारी का। उन गरीबों को क्या पता कि ये तो पैगंबर है। कि हमने ख्वाब देखा है, हमारे ख्वाब की ताबीर तो बता। फरमाया याद रखो, ये जो शराब पिलाने वाला ख्वाब देखने वाला है, ये तो रिहा होके जाएगा और बादशाह के घर में इसको नौकरी मिलेगी और ये उसे शराब पिलाया करेगा। और जिसने ख्वाब देखा कि मेरे सर पे रोटियों का टोकरा रखा हुआ है और परिंदे उठा उठा करके ले जा रहे हैं, इसको फांसी लगेगी, इसके सर के अंदर से गोटियां नोच कर परिंदे ले जाएंगे। मैंने अर्ज किया था पिछले जुमे को, मिन ताबील अल अहादीस, खुदाबंदी करीम फरमाते हैं मैंने यूसुफ अलैहि सलाम को ख्वाब के ताबीर का बहुत बड़ा इल्म दिया था। खुदा कहता मैंने दिया था, यूसुफ अलैहि सलाम कहीं और से उठा करके नहीं लाए, मैंने इल्म दिया था। अब दोनों वहां से निकले, एक को फांसी हो गई और एक जब निकलने लगा तो ख्वाब से ये पता तो चल गया था कि ये बादशाह के करीब रहा करेगा। हाय,
लोगों मुसीबतें आदमी को तोड़ दिया करती है, जिस पे मुसीबत पड़ती है वही जानता है। आवाज़दार के थपेड़े इंसान को मजबूर कर देते हैं, कभी कभी कुछ घबरा भी जाता है। ये मुसीबत पे मुसीबत आया करती है ना, फिर खुदाई संभाला दे तो आदमी संभलता है, वरना डूबता चला जाता है। सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इतना सा उसको कह डाला, फरमाया और जाने वाले उस कुर्नी रब्बिक। पैगंबर को तौहीद से बड़ा प्यार होता है, जब देखा ना कि इनको ताबीर पूछने का मुझसे मतलब पड़ गया, फरमाया ताबीर फिर बताऊंगा, पहले मेरी बात सुनो। फरमाया साहिब ये सिजन और मेरे जेल के साथियों और मेरे कैद के साथियों और मेरी कोठड़ी के साथियों, अरबाबुम मुतफर्रिकून खैरुम अमिल्लाहुल वाहिदुल कहार। अंदाजा लगाओ, उन्होंने खाब की ताबीर पूछी, यूसुफ अलैहिस्सलाम तौहीद सिखा रहे। फरमा याद रखो, जो भी कोई पत्ता हरकत नहीं कर सकता, कोई जर्रा हरकत नहीं कर सकता, पानी का कतरा नहीं हरकत कर सकता, जब तक उस मालिक के कायनात का हुक्म ना हो जाए। रब्बी की अपने बादशाह से कभी मेरा जिक्र तो करना, और जालिमा बेगुनाह साबित करके जेल में डाला हुआ है। जुर्म तेरी बीवी का, कुदूर औरतों का, जेल में काटू औरतें हवा भागती फिरती है, बंगलोर कोठी और महलों में दंडराती फिरती है। मैं बेगुनाह, मैं बेकुदूर, मैं यहाँ पर बेखता पड़ा हुआ हूँ। उस्कुरनी इंदा रब्बी की, और कभी के किसी बात को चला कर मेरा जिक्र तो करना। तुम्हें क्या पता है, नबी की छोटी सी बात को भी अल्लाह पकड़ता है, नुमाइंदा है ना खुदा का। फरमाया मेरे यूसुफ घर वालों ने मारा, कुएं में फेंक के चले गए, काफले वालों ने निकाल के टकों में बेच दिया, अजीजे मिस्र की बीवी ने जाल डाला अबरू लूटने का, जेल खाने में डाल रखा है, और फिर अदालत बिठाई फैसला हुआ, फिर भी जेल में उन्होंने डाल रखा है। ओ मेरे यूसुफ जालिमों के सामने फरियाद क्यों की। मुझे भी तो पता है कि आप जेल में हैं, जिसने जेल में डाला अपने आबरू को बचाने के लिए उसी के सामने फिर फरियाद करते। पता चला कि जालिम के सामने फरियाद करना भी गुनाह अजीम है, और उस पर फरियाद का असर भी कुछ नहीं हो सकता। नबी की खुदाबंद करीम, हालांकि ये कोई गुनाह की बात नहीं थी, आज हम तो खुदा जाने कितने वास्ते बनाए फिरते हैं, कितने हमने वास्ते डाल रखे हैं, कितने हमने तरीके बना रखे हैं अल्लाह मियां तक जाने के लिए। अल्लाह मियां नाराज हो गया, और मेरे यूसुफ तुम जेल में हो, मैं अरब पे हूँ, मैं देख रहा हूँ, हर जगह से तुम्हारी हिफाजत कर रहा हूँ, तुमने बादशाह को फरियाद क्यों की। जाओ, 7 वर्ष तक मैं तुम्हारी कैद और बढ़ाता। किसी गैर को सजदा नहीं किया, किसी गैर के सामने दामन नहीं फैलाया, झोली नहीं फैलाई। तो इसे इतनी सी बात कही है, उज़्कुरनी इंदा रब्बिक, जरा जिक्र तो करना, कभी शराब पिलाते पिलूते उठते बैठते बाहर चला करके कभी मेरा जिक्र तो कर देना। आवाज़ यो मेरे यूसुफ, मैं अरश पे तेरा हर वक्त जिक्र करता हूँ, तू अपना जिक्र जालिम की मजलिस में क्यों कराता है। नबी मेरा हो, पैगंबर मेरा हो, मैंने तुझे भेजा है उनके सामने। उस मुलाजिम को लामिया कहते शैतान ने बुला दिया। 7 वर्ष फिर हो गए जेल में पड़े पड़े। अजीज मिसर ने ख्वाब देखा,
कि साथ गाय पतली दुबली लागिर बड़ी कमजोर है, चल भी नहीं सकती, और साथ गाय बड़ी मोटी फरबी तकड़ी है, और वो उन मरी मरियल गांव को, वो उन पतली गाय जो है उनको खा रही है। अजीज अभी सर ने ये ख्वाब देखा। मोहम्मद इब्न सीरीन रहिमहुल्लाह बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं, ख्वाब की ताबीर के बारे में वो बहुत मशहूर थे। उनके जमाने में किसी ने ख्वाब देखा कि मैं आगे कहने लगा, अगर मैंने ख्वाब देखा है, ख्वाब में सफेद सफेद अंडे खाता हूं। अच्छा बैठ जा, और चुपके से एक आदमी को इशारा किया कि पुलिस वाले को बुला के लाओ। तो सिपाही आगे, उन्हें तो पकड़ के ले जाओ इसे। कहने लगा हजरत ये खूब रही आया ख्वाब पूछने का, और हकड़ी लगे मुझे लगी हुई है आपके दरबार से, हकड़ी लग के चल रही है। फरमाया ख्वाब यूं ही नहीं देखा, कफन चुराता है मुर्दों के, कफन उतारता है। मोहम्मद इब्न सीरीन के पास एक और आदमी आया और कहने लगा हजरत सर्दी कभी कभी ख्वाब की ताबीर मौसम के एतबार से भी होती है। कहने लगा हजरत मैंने ख्वाब देखा है, सर्दी का मौसम था, मेरी चारपाई के नीचे आग जल रही है। फरमाया खोद के देख खजाना मिलेगा। चुनाचे उसने जमीन खोदी तो नीचे से सोना मिला। और गर्मी के मौसम में एक शख्स ने ख्वाब देखा कि मेरी चारपाई के नीचे आग चल रही है, तो मोहम्मद इब्न सीरीन रहिमहुल्लाह ने फरमाया जल्दी कर बाल बच्चा बाहर निकाल ले, मकान गिरने वाला है। चुनाचे उसने निकाला तो धड़ाम से मकान गिर गया। इमाम अबू हनीफा सबके रहमतुल्लाह अलैह, इनके जमाने में एक आदमी ने ख्वाब देखा, नऊज बिल्ला नऊज बिल्ला, एक आदमी ने ख्वाब देखा नऊज बिल्ला, जब मैं कुरान करीम पे नऊज बिल्ला पेशाब करता बड़ा रोया, इलाही मैं ऐसा शकीर कलब बनूंगा, ऐसा संग दिल बनूंगा, इतना कमीना बन जाऊंगा, मैं ऐसा लानती बनूंगा कि ये काम भी करने लगूंगा, ये मैंने क्या देखा है। रोए बिचारा। इमाम अबू हनीफा की खिदमत में हाजिर हुआ रही मोहल्ला, और जुबान से कह न सके, रोते रोते उसका दम निकला जाए, बड़ी मुश्किल से जिक्र किया। तो इमाम साहब फरमाने लगे खामोश हो जा, रो ना, तुझे मुबारक हो। पूछा कि इसी रात में तू अपनी बीवी के पास गया था कि? जी हाँ। फरमाया परवरदिगार आलम आज के नुत्फे से एक लड़का तुझे अता करेगा, और इशारा इस तरफ है कि वो कुरान करीम का हाफिज बनेगा। तो जो परेशान बादशाह बैठा था, मुई मुलाजिम जो यूसुफ इस्लाम के पास कैद काट के आया था, बादशाह कहने लगा कैसी तबीयत है कि मैं बड़ा हैरान हूँ, बहुत मुस्तरब और सरगर्दा हूँ, बड़ा परेशान हूँ, मैंने ख्वाब देखा उसकी ताबीर बताने वाला कोई नहीं। कह लगा ओहो लो जी मुद्दत गुजर गई, हाय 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 हाय, मैं जेल में था ना जी, मेरी कोठरी में कैदी था, हमने ख्वाब देखा था, उसने ताबीर बताई, रब्बे जुल जलाल की कसम लफ्ज ब लफ्ज वही हुआ जो उसने बताया था। बेहतरीन ताबीर जानने वाला तेरे जेल खाने में कैदी मौजूद है। बादशाह सच बताया, कहने लगा उसका नाम क्या है? उन्होंने कहा जी नाम क्या बताऊं, शक्ल पूछो तो बता नहीं सकता, जमाल पूछो तो बयान नहीं कर सकता, हाँ कमाल पूछो तो बता नहीं सकता, बहुत खूबसूरत आदमी है, जेल में रोशनी रहती है उसके हुस्न जमाल की वजह से। उसने कहा नाम तो ले। कहने लगा उसका नाम यूसुफ है। पसीने आ गए माथे पे, तो बल्ले बल्ले मेरे घर में आग लगा दी, ऐसे का नाम लिया जिसको निकालना भी मेरे लिए बड़ा मुश्किल है, हमने तो अपनी आबरू पे हाथ फेरा था, हमने तो उसकी इज्जत पे डाका डाला था, हमने तो बेगुनाह साबित करके जेल में डाला हुआ है, ये तो मेरी बीवी का मसला सामने आएगा लोगों के। मैं तो देख लो जी हमने पता बता दिया, ताबीर आप ताबीर बताएगा आपको सोमान ने। सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास इत्तला भेजी, चलो जी आपको बादशाह ने बुलाया है। अल्लाह अल्लाह मेरे तेरे जैसा होता ना कपड़े बिना चुकदा। अच्छा जी सुभान अल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, बादशाह ने बुलाया, बल्ले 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 भाग पड़ते।
नबी का बड़ा हौसला होता है। फरमाया क्यों बादशाह को क्या तकलीफ हुई? 14 साल गुजर गए बेगुनाह होकर जेल में कैद काटते हुए, आज मेरी बादशाह को क्या जरूरत पड़ गई? इत्तला देने जो गया था ना बुलाने की, उसने कहा बादशाह ने ख्वाब देखा है, उसकी ताबीर पूछना चाहता है। फरमाया हाँ वक्त आ गया। फरमाया जाओ जाओ इधर, हम कैद काटते हैं या ताबीर बताते हैं, हम नहीं बताते, जाओ यहाँ से। और बादशाह को कहो मैं नहीं आता। उसने जाकर के बादशाह को कहा कि जी वो कैदी तो बड़ा सख्त है। उसने कहा क्यों? वो कहता है जाओ जाओ मैं कैद काटता हूँ कि ताबीर बताता हूँ। कभी कभी हो जाता है ऐसा भी, पूरा मतलब जो पड़ गया। फरमाया यूसुफ बाहर आ जा, मुझे ताबीर बता दे वरना मैं मरता हूँ। फरमाया एक ही सूरत है, उन उंगलियां हाथ काटने वाली औरतों को इकट्ठा करो, उन तमाम औरतों को बुलाओ जिन्होंने मकर किया था, जिन्होंने हीला किया था, जिन्होंने नबूवत की आबरू पे डाके डालने की कोशिश की। वो जेल के सदर दरवाजे पे खड़ी होकर ऐलान करे, कुसूर हमारा, गुनाह हमारा, जुर्म हमारा, यूसुफ अलैहिस्सलाम बेगुनाह है, तब मैं बाहर निकलूंगा। हो गया करे लगी चली जा, एक जरा भी देर के लिए चली तो जाऊ, मैं नहीं जाती। मैंने देख फिर मेरी मेरी चैन चाहिए तो नहीं रहे, तूने का बाहर में जाए तेरी चैन चाहिए, मैं बदनाम होने क्यों जाऊं? कसूर तो सारा मेरा है, मैं नहीं जाती। हम छोटे छोटे लोग जो हैं वो तो औरतों को खल्ले से मनाते हैं, बड़े बड़े मिन्नत किया करते हैं। पापा जो सादे से आदमी है ना, चटके धमके जरा सी बात तो मारा रख के थप्पड़ होगी, सीधी होगी। बड़े बड़े लोग जरा तरला किया करते हैं, कहने लगे देखो ना मर रहा हूं, मेरे लिए जरा चली चलो कोई बात नहीं। बड़ी मुश्किल से मनाया, कहने लगे सच जाऊंगे तो सही कहूंगी कुछ नहीं। उन्होंने कहा वहां जाएगी लड्डू खा रहे। औरतें हैं, मर्द हैं, अपने हैं, पराए हैं, सबके सामने आई और आके कहने लगी कालत इमरातु अज़ीज़िल आल, कालत इमरातु अज़ीज़िल आल हसहस अल-हक अनरावत अन नफ्सिही व इन्नहु लमिन सलाम ने फरमाया मैं ठीक गेट पे खड़े हैं, मेरे कुछ और शराइत है। इन्हें मिस्र ने ख्वाब देखा, ताबीर के लिए बेकरार और बेचैन हुआ। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को जेल से बाहर निकाला और जब ताबीर बतलाई तो बादशाह कहने लगा कि फिर मैं तख्ते शहनशाही पे बैठने के काबिल ही नहीं, आप ही हुकूमत फरमाएं। यूसुफ अलैहिस्सलाम तख्त शहनशाही पे थे, सर पे ताज नबूवत है, पैरों के नीचे तख्त शहनशाही है और जेब के अंदर मिस्र के खजानों की कुंजियां मौजूद हैं। खुदावंद करीम ने समझा दिया, बता दिया, ओ मेरे यूसुफ देखो मैं वो बेनियाज हूं, कुएं से निकाल कर मिस्र के बाजार में पहुंचाया,
और मिस्र के बाजार से निकाल कर जेल में पहुंचाया और जेल से निकाल कर तख्त शहनशाही पे बिठा दिया। और मेरे जैसा और आप जैसा अगर कोई होता तो खुदा जाने कितनी आकड़ करता। अल्लाह का पैगंबर बड़े हौसले का मालिक होता है। नबूवत पे अगर दाग आ गया तो फिर नबूवत आएगी। सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम के सर के ऊपर ताजे नबूवत है, तख्त शहनशाही है, हुकूमत फरमा रहे हैं। ऐसे वक्त में भी अल्लाह पाक की हुजूर में आजजी करते हैं, इंकसारी करते हैं, मालिक कायनात की बेनियाजियों को दिलो तस्लीम करते हैं, हालात से तस्लीम करते हैं। अल्लाह पाक की हुजूर में दामन फैला दिया, झोली फैला दी। खुदावंद करीम ने अपना फजल फरमाया, उसके फजल की कदर की, उसके इनाम की कदर की, और दुआ मांगते हैं रब्बिस समावाति वल अर्ज फातिरिस समावाति वल अर्ज, ओ जमीन और आसमान की पैदा करने वाले, जमीन और आसमान का निजाम चलाने वाले, अंत वली की दुनिया वल आखिरा, और मेरे परवरदिगार दीन में भी दुनिया में भी, खूह में पड़े हुए भी, अजीज मिस्र के मकान में भी, जेल की कोठड़ी में भी, इस वक्त तख्त शहनशाही पे होते हुए भी, अंत वली की दुनिया वल आखिरा, और मेरे परवरदिगार तेरे सिवा मेरा था कोई नहीं। रब्बी कद आतैतनी मिनल मुल्क वअल्लमतनी मिन तावीलिल अहादीस, अल्लाह मियां ने मुल्क अता किया, सल्तनत अता की, हुकूमत अता की, तख्त शहनशाही बख्शा, लेकिन फिर भी अल्लाह पाक की हुजूर में नबी को आजजी करते हुए देखो, नबी को इंकसारी करते हुए देखो। और मेरे परवरदिगार फातिर समावाती वल अर्ज, जमीन तेरी, आसमान तेरा, निजाम तेरा, मैं भी तेरा, ये सारा जहान तेरा, अंत वली की दुनिया वल आखिरा, और मेरे परवरदिगार तेरे सिवा मेरा पालनहार कोई नहीं। तू तो आज अगर चार पैसे मिल जाए खुदा को तस्लीम नहीं करता, नबी की नबूवत को नहीं मानता, अल्लाह के कुरान को नहीं मानता, अपनी जिंदगी को फानी नहीं समझता। तू जैसे हजारों आए और हजारों गए, जब दुनिया से जाने लगते हैं खुदा की कसम कभी किसी को पता भी ना चला। यूसुफ अलैहिस्सलाम सिर्फ इस पर गुजारा नहीं फरमाते, और मेरे परवरदिगार मुझे जो कुछ तूने अता किया तेरी बड़ी मेहरबानी, ये सब कुछ तेरा है, पर मैं तख्त शहनशाही को काफी नहीं समझता, मेरे लिए खजाना काफी नहीं, मैं तो तेरी रहमत के बगैर जिंदा नहीं रह सकूंगा। सरबिताजी नबूवतों तख्ती शहनशाहियों, मुल्क का हुक्मरान हो, मुल्क के अंदर बादशाह कर रहे हो, ऐसे वक्त में भी दुआ करते इलाही, ये जहान फानी, ये दुनिया फानी, ये मेरी शहनशाहियत फानी, ये मेरी बादशाहत फानी, क्योंकि यहाँ तो हमेशा दुनिया में ऐसा ही हुआ, खुदा जाने ये दुनिया जलवा का ही ना है किसकी, हजारों उठ गए लेकिन वही रौनक है मजलिस की। दुआ करते हैं ओ मेरे परवरदिगार तेरे करम के बगैर मेरा गुजारा कोई नहीं, तेरे रहम के बगैर मेरा गुजारा कोई नहीं, तेरी करीमी के बगैर मेरा गुजारा मुमकिन नहीं, तवफ्फनी मुस्लिमा। हालांकि नबी को यकीन है
कि मेरा खात्मा बिल खैर होगा, मेरा खात्मा अच्छा होगा, मेरा खात्मा सही होगा, मेरा दादा नबी, मेरा बाप नबी, मेरा परदादा नबी, मैं नबी। अरे नबियों को आखिरत की फिक्र है और तुझे आज फिक्र कोई नहीं। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ये नहीं मांगा मेरी मिस्र में हुकूमत है, शाम में भी हो, फला मुल्क में भी हो, हिजाज में भी हो, हिंदुस्तान में भी हो, फला जगह भी मेरी हुकूमत हो। फरमाया मेरे परवरदिगार जो कुछ अता किया तेरी मेहरबानी, पर मैं फानी तवफ्फनी मुस्लिमा। ओ मेरे परवरदिगार मौत फरमा पर दारम वाली अता फरमा। क्या मांगा है अल्लाह के पैगंबर ने, खुदा की कसम कुर्बान जाऊं यूसुफ अलैहिस्सलाम तेरी नबूवत में। क्या मांगा है? इलाही फरमा बरदारों वाली मौत अता फरमा, अपने बंधु वाली मौत अता फरमा, निको वाली मौत अता फरमा, तवफ्फनी मुस्लिमा व अलहिकनी बिस्सालिहीन। मेरा अंजाम नेक लोगों के साथ कर, मेरा हशर, मेरा कयामत में उठना, मेरा पुरसरात पे से गुजरना, मिजान के वक्त, तमाम वक्त में मेरा हशर अंबिया के साथ कर, सुलहा के साथ कर, अपने रजामंद वाले बंदों के साथ कर जो तेरी खुशनूदी पे कुर्बान हुए, उनके साथ मेरा खात्मा कर, मेरा हशर कर। अरे पैगंबर मांगता है, तू कभी नहीं मांगता। तू जब भी दुआ मांगेगा इलाही कारखाना दे दे, या अल्लाह बंगला दे दे, या अल्लाह कोठी दे दे, या अल्लाह सोनी सी बेगम अता फरमा दे। और की मांगना है? और क्या मांगना है? औलाद मांगेगा, बड़ी से बड़ी शय मांगेगा। मैं अब छोटा अफीसर हूँ, मुझे बड़ा अफीसर बना दे, ये मेरे बड़े अफसर को ऐसा हो जाए, ये मर जाए, इसकी जगह मुझे अता कर दे। यही मांगोगे और क्या मांगोगे? क्यों? मौत पे तेरा यकीन नहीं, खात्मे पे तेरा यकीन नहीं, कयामत पे तेरा वैसे यकीन नहीं, तू कयामत क्यों मांगे? इधर देख अल्लाह का पाक पैगंबर है, खुद भी नबी, यहां कोई कहता है मैं सैयद हूं मुझे क्या गरज है, कोई कहता है मैं कुरैशी हूँ मुझे क्या गरज है, मेरी निजात यूं ही हो जाएगी, मुझे तो फला पकड़ के ले जाएगा, फला वली पकड़ लेगा, फला मेरा खानदान मुझे ले जाएगा, यहाँ पर ताज नबूवत झुकाए हुए है, तवफ्फनी मुस्लिमा व अलहिकनी बिस्सालिहीन। मेरा अंजाम नेक लोगों के साथ कर, मुझे मौत फरमा बरदारों वाली मौत अता फरमा। कुरान करीम में यूसुफ अलैहिस्सलाम की दुआ नकल करके तुम्हें झंझोड़ा है, तुम्हारी गैरत को झंझोड़ा है, तुम्हारे ईमान को झंझोड़ा है कि पैगंबर ने क्या मांगा और तुम क्या मांगते हो। और यूसुफ अलैहिस्सलाम मांग रहे हैं अल्लाह मियां से, आपा मांगते हैं कब्रों से। यह भी तो कितना बड़ा फर्क है। 1,24,000 पैगंबर दुनिया में तशरीफ लाए, कुरान करीम में बेशुमार नबियों का जिक्र है। आदम अलैहिस्सलाम ने किससे मांगा, नूह अलैहिस्सलाम ने किससे मांगा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने किससे मांगा, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने किससे मांगा, याकूब इसहाक अलैहिस्सलाम ने किससे मांगा, ज़करिया यहया अलैहिस्सलाम ने किससे मांगा, सुलेमान अलैहिस्सलाम ने किससे मांगा, खुद मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किससे मांगा। और सारे नबी गलत रहे, एक तू सही आ गया कहीं से। तू एक तो साबित करके दिखा, 1,24,000 नबियों में से 1,29,000 सहाबा में से, मदनी के शागिर्दों में से, नबूवत ने, निगाह नबूवत ने जिनको रंगा है, सिद्दीक अकबर से लेकर बिलाल तक, अदना से लेकर आला से तक, और तमाम सहाबा इकराम में से तू साबित तो कर दे कि खुदा के दरवाजे के सिवा कभी किसी सहाबी ने झोली फैलाई। नबियों के साथ तू नहीं लगता, सहाबा के साथ तू नहीं लगता, अहले बैत के साथ तू नहीं लगता, सैयदना हुसैन, सैयदना हसन, सैयदा फातिमा तुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, जाओ
तुम करो, खुदा की कसम कारे हबीब की गर्दन उतार देना, साबित करके दिखाओ कि हुसैन का जो सारा खानदान ज़िबा हुआ सामने पड़ा था, उस वक्त भी हुसैन ने खुदा के सिवा किसी को नहीं पुकारा। जब मजबूरी पड़ती है, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कुएं में अल्लाह को पुकारा और ज़लीखा ने बंदोबस्त किया, वहां अल्लाह को पुकारा, जेल में खुदा को पुकारा। और मैंने पिछले जुमे को बताया था कि नबी से थोड़ा सा सेव हुआ, सेव क्या, आखिर इंसान थे, कह बैठे कि यार तू बादशाह का मुलाजिम बनेगा, मेरा जिक्र तो करियो, कुरान करीम में है, अल्लाह ने कहा मेरे यूसुफ, मैं नबी, मेरा फरियाद गैरों से 7 साल और जेल में रहना पड़ा एक लफ्ज की वजह से। फरमाया मेरे यूसुफ, तुमने ताज नबूवत ओढ़ करके भी, तख्त शहनशाही पे बैठ करके भी, मेरी हुजूर में आजजी की है, इंकसारी की है, मेरी खुदाई को माना, मेरी बेनियाजी को माना, मेरी किबरियाई को माना, ए यूसुफ आ, पिछले दुख भी मैं तेरे दिल से निकाल दूं। कभी कभी यूसुफ अलैहि सलाम रात को सोचते, या अल्लाह भाइयों ने मेरे साथ क्या किया था, फुलानों ने मेरे साथ क्या किया, फरमाया आ तेरा दिल धो दो। वो जैसे ख्वाब देखा था बादशाह वक्त ने, उसी तरीके से कहत पड़ा, किनान में दाना नहीं मिलता, भूखे मरने लगे, मिस्र में इंतजाम था गल्ले का, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इंतजाम कर रखा था। अब्बा जी को कहने लगे याकूब अलैहिस्सलाम को, यूसुफ अलैहिस्सलाम के दूसरे भाई, कि अब्बा जान इजाजत दो मिस्र के बादशाह से कुछ दाने तो मांग लाए, सुना बड़ा सखी है, बहुत लोगों को खैरात देता है। दूसरे भाई भी हसीन तो थे ना, फरमाया ला तदखुलु मिन बाबिन वाहिदिन मुतफर्रका, और मेरे बेटो जाओ मगर एक दरवाजे से दाखिल ना होना, सारे के सारे तुम्हें नजरे बद ना लग जाए। यूसुफ अलैहिस्सलाम से मिलने के लिए तमन्ना की, हालात बताए, दरबानों से मिले कि भी हम किनान से आए हैं, भूखे लोग हैं, बादशाह से मिलना है, कोई मोटी खैरात मांगनी है। आजकल देखते हैं ना फकीर को, टेढ़ी पैसा, 5 पैसा मिलेगा, बादशाह जब किसी बादशाह से मांगता है तो करोड़ों मिलते हैं, अरबों मिलते हैं, शुक्र है आपका किसी से नहीं मांगते, हम बहुत अमीर मुल्क वाले। जो मिल जाएगा उसको भी इंशाल्लाह हम रातों रात अगर बराबर ना कर दे तो हम जैसा मुसलमान कौन होगा, हमारी कौन रीस करेगा, कौन हमारी रीस कर सकता है। वो लतीफे की बात याद आई, कहते हैं किसी जमाने में दिल्ली से कुत्ता भागा तो लाहौर दिन के दिन पहुंच गया, लाहौर के कुत्तों ने पूछा कहां से आया, कि दिल्ली से, उसने कहा है झूठ बोल रहे हो, इतना सफर दिल्ली से यहां तक कर लिया इतनी जल्दी, कहने लगा मैंने अपने बस से नहीं किया, बरादरी ने कराया, वो जहां जहां से गुजरा किसी ने चैन तो ले नहीं ली थी, मुझे तो जहाज की रफ्तार भगाया था उसने, खुद नहीं आया हूं बरादरी ने पहुंचाया है। बरादरी की बरादरी लगी हुई है, छोटे बड़े अमीर गरीब सब लगे हुए, मेरा बस नहीं चलता तुम्हें आवाज कह रहा हूं, अगर कोई कुंजी मेरे हाथ में होती तो मैं भी रगड़ा दे देता रातों रात। हाँ तकवा बड़ी दूर की बात है, अल्लाह हम सब का ईमान के खात्मा फरमाए, आमीन का। यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई हाजिर हुए, कुरान करीम ने अल्लाह मियां ने फरमाया, ओ मेरे यूसुफ जिन्होंने तुझे मारा था, जिन्होंने कुएं में धक्का दिया था, जिन्होंने रगों में कांटे चबोए थे, जिन्होंने कपड़े उतार कर नंगा किया था, अगर तेरे दरवाजे पे भीख ना मंगवाऊं तो मेरी बेनियाजी कैसी।
तेरे दरवाजे पे भीख मंगवा के छोड़ूंगा, दाने मंगवाऊंगा, भीख के टुकड़े तेरे दरवाजे पे आके मांगे। आया है खानदान, इसलिए कहा करता हूँ भाइयों पे जुल्म न किया करो, भाइयों पे जुर्म न किया करो, भाइयों के साथ दगा न करो, परेब न करो। अजीब रिश्ता अल्लाह पाक ने बनाया, सारे के सारे खड़े होके कहने लगे कालू या अय्युहल अज़ीज़ मुसीबतों ने मार दिए, बच्चे भूखे मर गए, औरतें भूखी मर गई, हम बड़े भूखे हैं, बड़े परेशान है। वतन सदका का लेना, सदका लेने आए हैं, खैरात मांगने आए हैं, तेरे दरवाजे पे भीख मांगने आए हैं। इन्नल्लाह यजज़िल मुतसद्दिकीन, तुझे परवरदिगारे आलम सदके का बदला अता फरमाएगा। हमारा बाप नबी है, हमारा बाप पैगंबर है, हम बड़े नेक लोग हैं, भूखे हैं, बड़ी परेशान है, हमारी झोलियां भर दे, तेरे दरवाजे पे हम झोलियां फैला के आए हैं। वतन सदका लेना, मालिक की बेनियाजियां देखकर यूसुफ अलैहिस्सलाम की आंखों में आंसू आ गए। ओ मेरे महबूब, तू कितना बड़ा परवरदिगार है, समझ गए, कारात ठहर ठहर गए, खाना खिलाया, दस्तरखान जो सामने बिछा, कोने कोने पे लिखा हुआ है यूसुफ यूसुफ यूसुफ, एक दूसरे को इशारे कर रहे हैं, ये नाम किसका है, ये नाम किसका है। एक कहने लगा, अच्छा एक हमारे भाई यूसुफ था दुनिया में और कोई नहीं, खुदा जाने कौन होगा। दस्तरखान पर रात को खाना खाया, सुबह को फिर मुलाकात हुई, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सारी रात सजदों में गुजारी। ओ मेरे परवरदिगार, तेरी बेनी आंसुओं का क्या कहना, तू तो बहुत बड़ा। फरमाते हैं अलैहिस्सल्लाहु बिअकमिल हाकिमीन, सबसे बड़ा हुक्मरान, सबसे बड़ा बादशाह और गालिब मैं हूं और कोई। सुबह हुई, नाश्ते भी बुला लिया सारे भाइयों को, फरमाने लगे काला लालिम तुम माफाल तुम भी यूसुफ। किनान के मेहमानों, ओ मिस्कीनों, कोई तुम्हारा भाई यूसुफ भी था, कोई तुम्हारा भाई यूसुफ भी था। जमीन निकल गई पैर के नीचे से, यहां यूसुफ का कैसे जिक्र है। फरमा कोई था तुम्हारा भाई यूसुफ, ऊपर नीचे झांककर बचपन था, अब जवानी है, अब काफी उम्र बीत चुकी है। देख के कहने लगे कालू अइन्नका लंत यूसुफ, क्यों जी आप खुद यूसुफ अलैहिस्सलाम नहीं है, आप ही नहीं है यूसुफ। फरमाया काला ना यूसुफ, हाँ हाँ मैं वही यूसुफ हूं जिसको तुमने थप्पड़ मारे थे,
قرآن ذکر نہیں کرتا وہ پیغمبر تیرا حوصلہ, ورنہ فرماتے ارے یاد کرو تم نے یوں مارا, تم نے میرا کرتا اتارا, مجھے ننگا کیا, کنویں میں دھکا دیا, تم نے یوں کیا. بس اتنا فرمایا قال انا یوسف, آنسو بہ پڑے آگے کچھ نہیں فرمایا. ہاں میں یوسف. ایک دوسرے کو اشارہ کرنے لگے اب خیر نہیں, ہم نے بڑی زیادتی کی, ہم نے بڑے بڑے ظلم کمائے, چھوٹے بھائی پہ ظلم کیا, چھوٹے بھائی کو تنگ کیا. بنیامین کہنے لگے میں نے تمہیں کہا نہیں تھا بھائی کو نہیں مارا کرتے, بھائی کے ساتھ صلہ رحمی کرنی چاہیے, تم نے سب سے چھوٹے بھائی کے منہ پہ تماچے مارے, وہ روتا رہا, تم نے گلے سے پکڑ کر کنویں میں دھکا دیا. ارے تم تو ختم کر کے چلے گئے تھے, تمہیں پتا نہیں وہ مالک رکھنے والا بڑا زبردست ہے, آج یہ بادشاہ ہے تم فقیر بنے بیٹھے ہو. پسینے آ گئے آج کیا بنے گی, آج ہماری جان نکالی جائے گی, آج ہمیں ختم کر دیا جائے گا, آج یہ بادشاہ ہے ہم فقیر ہیں, ہم نے بڑے ظلم کیا تھا اور یہ تو بادشاہ میں نہ بیٹھا ہے. ہم میں سے کوئی ہوتا نعوذ باللہ تو ہم کہتے دیکھو میں نے یوں کیا میں نے یوں کیا. یوسف علیہ السلام کا ذرا جواب سنو اور اپنے دامن میں جھانک کر دیکھو کہ ہم کیا کرتے ہیں. فرمایا قد من اللہ علینا, یہ میرے اللہ کا مجھ پہ کرم ہے, یہ میرے اللہ کا مجھ پہ کرم ہے. انہو من یتقی و یصبر فان اللہ لا یضیع اجر المحسنین, یہ میرے پروردگار کی مہربانی ہے, اس نے مجھ پہ کرم کیا, اس نے مجھ پہ مہربانی کی, اور تمہیں تو میری صرف کنویں تک کی مصیبت کا علم ہے, تم کیا جانو آگے کیا بنی. جس عورت نے مجھے کھلایا پلایا اسی نے میرے دامن کو داغدار کرنے کی کوشش کی, اور پھر قصور اپنا جیل میں مجھے 14 سال تک رکھوایا, یہ تو پروردگار عالم کی کریمی ہے. فإن اللہ لا یضیع اجر المحسنین, ان کے پسینے چھوٹے ہوئے ہیں, اب دیکھنا کیا بنتی ہے. پیغمبر نے دیر نہیں لگائی, اللہ کا پیغمبر بڑا رحیم ہوتا ہے, بڑا حوصلے والا ہوتا ہے. فرمایا لا تثریب علیکم اليوم, جاؤ آج کے دن میں تم سے کوئی بدلہ لینے کے لیے تیار نہیں, جاؤ میں نے تم سے تم کو معاف کر دیا, جتنی تم نے زیادتی کی تھی, جتنا تم نے مجھ پر ظلم کیا تھا, میں نے سب اللہ کی رضا کے لیے معاف کر دیا. اب آدائی میرے یوسف آپ نے دل کو معاف کر دیا, زیادتی کا بدلہ ان کو چکھنا پڑے گا, زیادتی کا بدلہ ان کو چکھنا پڑے گا, انہوں نے ظلم کیا اس گناہ کی سزا بھگتنی پڑے گی. یوسف علیہ السلام فرمانے لگے ارے گھبراؤ نا, آؤ میں بھی جھولی پھیلاتا ہوں, تم بھی پروردگار کی حضور میں جھولی پھیلا لو, تم بھی دامن پھیلاؤ میں بھی دامن پھیلاتا ہوں, اور میں دعا کروں گا تم آمین کہو. فرمایا اغفر اللہ لکم وہو ارحم الراحمین. یوسف علیہ السلام فرماتے ہیں چلو میری ساتھ جو کچھ بننی تھی بن گئی, اب اگر میری وجہ سے تم جہنم میں گئے تو مجھے کیا ملے گا. میرے بھائی جہنم میں گئے, اگر میرا بھائی دوزخ میں جلا تو مجھے کیا فائدہ ہوا, لہذا میں اللہ سے تمہارے لیے معافی مانگتا. جب انہیں تسلی ہوئی اب انہوں نے کہا کہ بھائی جان ہم تو تمہارے سامنے ہیں فقیر ہیں,
अब्बा जी की रो रो के आंखें जाया हो गई, 40 बरस गुजर गए तेरे लिए रोते रोते, 40 बरस गुजर गए। 11 मील पे कुआं था जिसमें यूसुफ अलैहि सलाम पड़े रहे। याकूब अलैहि सलाम को अल्लाह मियां ने ना बताया, नबी की डोर नबी की बात अल्लाह के हाथ में है, वो चाहे तो 1000 मील की खबर दे दे, वो चाहे तो अरश की खबरें दे दे, और वो चाहे तो पांव के नीचे की ना बताए कि तेरे पांव के नीचे क्या है। उन्होंने 40 बरस गुजर गए, अब्बा जान अभी जिंदा है, रोते हैं तेरे लिए, आंखें जाया हो गई। बादे लोग कहते हैं अच्छा जी, याकूब अलैहि सलाम को पता नहीं थी, जरूर पता सी, एवे रोंदे सी, अच्छा नबी में डरामे खेल दे होंगे, नबी होकर डरामा था, आंखें जाया कर दी, और एक दिन नहीं दो दिन नहीं 40 बरस तक नबी यूं ही रोता रहा। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम जल्दी करो जाओ, गल्ला लेके जाओ, अल्लाह अल्लाह अल्लाह, और ये मेरा कुर्ता ले जाओ, अब्बा जी की आंखों पे रख देना, अब्बा जी की आंखों पे रख देना। फरमाया इज़हबू बिकमीसी हादा फअल्कूहु अला वजी अबी अबी बसीरा वातूनी बिअहलिकुम अजमईन। सवेरे का वक्त है, यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने भाइयों को रवाना कर रहे हैं, कुर्ता उनके हवाले कर दिया। मुफस्सिरीन के बड़े अकवाल हैं, इल्मी चीजें हैं कि कुर्ता क्यों दिया, इसलिए दिया कि ये भाई भी कुर्ता उतार कर ले गए थे और उस कुर्ते को देख देख कर हर वक्त रोया करते थे। फरमाया अब भी मेरा कुर्ता ही ले जाओ, इससे तस्कीन हो जाएगी, अब्बा जी आंखों पे रखेंगे, देखो अल्लाह की करीमी, अल्लाह की बेनियाजी, देखते का फासला है 300 मील का फासला है। याकूब अलैहिस्सलाम सुबह उठे, कभी फरमाते हो फुलाने इधर आ, उसको बुलाया इधर आ, इसको बुलाया, अपनी पास जमा कर लिया, बड़ा मजमा लोगों का लग गया। फरमाने लगा लोगा तुम मुझे कहोगे तो दी, बड़ा मजमा लोगों का लग गया। फरमाने लगा लोगा तुम मुझे कहोगे तो दीवाना, तुम कहोगे तो मुझे परवाना, लेकिन मैं तुम्हें क्या बताऊं, इन्नी लाजी दूरी यूसुफ, तुम्हें क्या बताऊं, आज तो मुझे मेरे यूसुफ की खुशबू आ रही है। 300 मील है कुर्ता अभी शहर से निकला ही है, वहां से कि याकूब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं वलम्मा फसलत अल-ईर قال ابوهم انني لاجد ريح يوسف لولا ان تفندون। तुम कहोगे तो दीवाना, तुम कहोगे तो सही कि तेरे दिमाग में बसा हुआ है यूसुफ, इसलिए मगर अजीब बात तुम्हें आज बताता हूँ, इन्नी लाजीदु रीहा यूसुफ, आज तो मुझे मेरे यूसुफ की खुशबू आ रही है। सब कहने लगे कालू तल्लाह इन्नक लफी ज़लालिकल कदीम। ये तो बात अब्बा जी आप रोजाना ही कहा करते हैं, ये रोज याद करते हैं यूसुफ अलैहिस्सलाम को, आज कौन अनोखी बात हो रही है। कुरान करीम ने ये साबित कर दिया कि एक तो किसी पे जुल्म न किया करो, आज तू ताकतवर है कल को तू कमजोर बन सकता है, आज तू बादशाह है कल को फकीर बन सकता है, आज हुक्मरान है बहुत मुमकिन है कि कल तुझे भीख के टुकड़े मांगे, आज तू सरमायादार है आज कोठी का मालिक है, बहुत मुमकिन है कि कल तुझे 2 गज कब्र की जमीन भी न मिले। किसे इल्म है, हमने देखा करोड़ों का
कमाए, लाखों कमाए, सारी उम्र चली गई कमा कमा के, आखिरी सलूक आखिरी हिस्सा घर की कमाई में से दो गज कफन का टुकड़ा था, कितने लोगों को वो भी नहीं मिलता। तो अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम के वाकयात कुरान मजीद सुना सुना करके ये साबित करता है और ये बताता है कि देखो हुक्मरान वो है, मालिक व मुख्तार वो है, गैब का इलम जानने वाला वो है, उसके सिवा ना कोई हाजत रवा, ना कोई मुश्किल कुशा, ना कोई पालने वाला, ना कोई बंदगी के लायक, ना कोई इबादत के लायक, ना कोई सजदे का मुस्तहिक, ना कोई रुकू का मुस्तहिक, ना कोई नजर न्याज का मुस्तहिक, तमाम के तमाम अंबिया इकराम की यही तारीफ है। कई लोगों को ये बातें बड़ी बुरी लगती हैं, मैं अगर कसम खाऊं तो गलत नहीं होगा, रबी अव्वल का महीना इंशाअल्लाह आएंगे जुमे को मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी के सिलसिले में अर्ज करूंगा और फिर आपको बताऊंगा कि वो पैगंबर जिसने पत्थर खाकर फूल बरसाए, वो नबी जिसने गालियां खाकर दुआएं दी, वो नबी रहमतुल्लिल आलमीन जिसके पैरों के नीचे कांटे चुभे हुए हैं और वो दामन फैलाकर रहमत की दुआएं मांग रहे हैं, लोगों ने उसके साथ क्या किया, उस नबी को फिर क्यों मारा? यही एक बुनियादी झगड़ा है कि हर नबी की तालीम ये है कि खुदा एक है, वहदहू ला शरीक है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इला कोई नहीं, तेरे हाल से खबरदार कोई नहीं, तुझे सोनी सोनी औलाद देने वाला कोई नहीं, फिर तुझे औलाद देकर उसको नेक बनाने वाला खुदा के सिवा कोई नहीं, और तुझे औलाद देकर तेरी नस्ल को बढ़ाने वाला उसके सिवा कोई नहीं, तेरे कारोबार को चमकाने वाला, उसको बढ़ाने वाला, अरे तेरे बाप की एक दुकान थी, तेरी 10 दुकान है, खुदा की कसम ये 9 दुकानें तेरा कमाल नहीं है, खुदा की अता है। तेरे बाप दादा मजदूरी करते थे, तू कोठी में बंगले में बैठा है, ये उनका कमाल नहीं, ये तेरे परवरदिगार का कमाल है। हर वक्त शुक्रिया अदा किया कर, इन अफसरों से कहता हूं कुर्सी में बैठ के आकरा ना करो, खुदा का शुक्र अदा करो, खुदा के हुक्मों को बजा लाओ, अल्लाह से डरो, अल्लाह के खौफ को दिल में बसाओ, ताकि तुम यहाँ बैठे रहो, वरना मुझे मालूम है कुरान कहता है कि जब मैं किसी को उठाकर फेंकता हूँ ना, आय आय आय, फिर रेजा रेजा हो जाता है, फिर बचता ही नहीं आदमी। हजरत सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन ने इन्हीं तालीमात पे अमल करके पूरी दुनिया में दीन फैलाया, इस्लाम के वो झंडे गाड़े, लोगों से नहीं उखड़े थे, भूखे रहकर, फाका मस्त रहकर, परेशानी झेलकर, और जब कोई सहाबे इकराम को दुख आता, परेशानी आती, तो एक ही बात क्या करते थे कि रंग लाए कि हमारी फाका मस्ती एक दिन, रंग लाएगी हमारी फाका मस्ती एक दिन, और मिट जाएगी दिल ऐसे दम कर तेरी हस्ती एक दिन, जुल्म ज्यादती ना कर, किसी का हक ना खा, मिलावट करके किसी के माल को हड़प ना कर, किसी की बहू बेटी को ताड़ कर उसकी आबरू बर्बाद ना कर, तुम तो कौम के, तुम तो दुनिया के रहनुमा थे, तुम तो दुनिया में कयादत करने आए थे, और आज तुम कभी रूस की तरफ, कभी अमेरिका की तरफ, कभी चीन की तरफ, भूखे कुत्ते की तरह हम मुसलमान देखते हैं, एक दूसरे की तरफ शर्म आनी चाहिए, अरे मुसलमान तो कायद था, खुदा की कसम मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुझे वो चीज दे करके गए थे कि अगर तू कुरान को पकड़ के रखता सारी दुनिया में आज हुकूमत तेरी होती। तूने कुरान से बगावत की है, तुमने नमाज से बगावत की है, तुमने निजाम मुस्तफा से बगावत की है, आज तुम असले में मोहताज हो, आज पैसों में मोहताज हो, आज अल्ले में मोहताज हो, आज मशीनरी में मोहताज हो, आज इंजीनियरों के मोहताज हो, अरे एक का मोहताज बन सारा जहान तेरा मोहताज बनेगा, तू एक का मोहताज बन,
दुनिया का दस्तूर है, जब जब तक औरत का निकाह ना करो उसका कोई वारिस ही नहीं बनता। और फलाने दिए में फिर दिए, फलाने दिए में फिर दिए, जिसका कोई मालिक बन जाए फिर उसकी इज्जत आबरू, उसका रहना सहना, उसकी जिम्मेदारी बनती है। और तू खुदा का बन, तमाम चीजें खुदा के जिम्मे डाल। हदीस पाक में आता है, फरमाया जब मेरा बंदा सुबह उठकर नमाज पढ़ता है, मेरा नाम लेता है, फरमाया तमाम दिन शरारतों से, बलाओं से, शरीर चीजों से, हादसों से, फितनों से, फिर मैं खुद खड़ा होकर उसकी हिफाजत करता। हदीस के अल्फाज है, हुजूर ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अल्लाह पाक यूं फरमाते हैं, जब बंदा शाम को नमाज पढ़ के सोता है सारे हादसों और फितनों से, अल्लाह फरमाते हैं फिर सोए हुए बंदे का खड़ा होकर मैं खुदा पहरा देता। आज हम नंगे क्यों हो गए? हम खुदा से बेपरवाह हो गए, चौकीदारों का सहारा ले लिया। हम खुदा से बेपरवाह हो गए, हमारा दरवाजा बड़ा मजबूत है जी, कुंडे कब्जे बड़े मजबूत है जी, मेरा कुत्ता बड़ा तकड़ा है जी, चोर को छोड़ेगा ही नहीं, फुला को यूं करेगा ही नहीं, और देखो तो झाड़ू फ्री मिलती है। इसलिए खुदा का बन, ये जान तेरी उसी की है, ये मान तेरा उसी का है, ये औलाद तेरी उसी की है, ये हुकूमत तेरी नहीं खुदा की हुकूमत है, ये मुल्क तेरा नहीं खुदा का मुल्क है, ये पानी तेरा नहीं खुदा का पानी है, ये रोजी तेरी नहीं खुदा की रोजी है, ये हवा तेरी नहीं तेरे बाप की जागीर नहीं, ये हवा खुदा की कसम, ये हवा खुदा बंदे आलम की। इसलिए इन तमाम चीजों से मुस्तफीद होने के साथ साथ परवरदिगारे आलम की तौहीद को तस्लीम करते हुए और कलमा पढ़ते हुए जब दुनिया से रुखसत हो जाओगे, मेरा ईमान है कि कब्र फखर करेगी। हदीस में है, जब नेक आदमी मर जाता है तो जमीन रोती है, इलाही वो सजदे करने वाला कहां गया, वो मुझ पे बैठकर कुरान पढ़ने वाला कहां चला गया, वो मुझ पे बैठकर दुरूद शरीफ कितनी मोहब्बत से पढ़ता था वो कहां चला। तो ऐसी जिंदगी बनाओ, घर वाले ना रोए, महल्ला रोए, जमीन रोए, फरिश्ते रोए। जब ऐसी जिंदगी बनेगी इंशाल्लाह खात्मा अच्छा होगा। अल्लाह पाक मुझे और आपको अमल की तौफीक अता फरमाए।